अगर आपको जोड़ों में दर्द रहता है या जोड़ों से टक टक की आवाज़ें आती हैं तो ऐसा इसलिए होता है जब आपके शरीर के अंदर वायु बढ़ती है, वात रोग बढ़ते हैं। तो वात को कैसे नियंत्रित करा जाए जिससे कि जोड़ों के दर्द में भी आराम आएगा और जो आवाज़ें हैं टक टक की वो भी धीरे धीरे कम होने लगेंगी। तो देखिए, वायु को नियंत्रित करने के लिए वायु मुद्रा का अभ्यास करना चाहिए। वायु मुद्रा के लिए आपको अपनी जो तर्जनी उंगली है इसको, क्योंकि ये हमारी जो है वायु तत्व को रिप्रेजेंट करती है, इसके टिप को अंगूठे के रूट पर मिला दें इस तरीके से और हल्का सा दबा लें। यहाँ गैप नहीं होना चाहिए बीच में बिल्कुल भी। इस तरीके से आपको 20 मिनट तो कम से कम प्रैक्टिस करना ही है वायु मुद्रा का। चलते फिरते, घर में काम करते हुए, टीवी देखते हुए भी आप इस मुद्रा को प्रैक्टिस कर सकते हैं। या फिर साथ साथ में आप रिवर्स वॉक करें। जब उल्टा चलते हैं, जैसे जैसे आप उल्टा चलेंगे, शुरू में 2 मिनट 3 मिनट प्रैक्टिस करें, फिर धीरे धीरे समय बढ़ा सकते हैं। रिवर्स वॉक करने से भी आपके जो वायु है वो कम होती है, वात कम होता है, तो जिससे जोड़ों के दर्द में भी आराम मिलता है और साथ साथ में आपके जो जॉइंट हैं उनसे आवाज़ें भी कम होने लगती हैं। दूसरा एक बहुत बड़ा कारण है वायु बढ़ने का शरीर में शुष्कता यानी कि ड्राइनेस बढ़ना। अगर हमारे शरीर में ड्राइनेस बढ़ती है, बहुत ज़्यादा ठंडे वातावरण में हम रहते हैं या बहुत ज़्यादा एसी के अंदर रहते हैं, तो उस ठंडे खाना खाने से जो ठंडी तासीर के बहुत ज़्यादा है या ठंडे वातावरण में बहुत लंबे समय तक बने रहने से तो आपके शरीर में शुष्कता, ड्राइनेस भी बढ़ती है और जब ड्राइनेस बढ़ेगी तो उससे वात रोग बढ़ते हैं। तो इसलिए आपको अपने शरीर की ड्राइनेस कम करने के लिए चिकनाई का उपयोग ज़रूर करना चाहिए, जैसे कि उसमें अखरोट एक बहुत अच्छा आपको फ़ायदा पहुंचाता है, जो कि ओमेगा 3 का एक बहुत अच्छा सोर्स भी है। तो आप 2 अखरोट कम से कम खाएं, डेली खाएं और किसी भी ऑयल की मसाज ज़रूर करें अपने जॉइंट्स की। तो जैसे जैसे आप अपने जॉइंट्स को जो है लुब्रिकेशन देंगे, मसाज करेंगे, तो इससे भी आपकी वात कम होगा और जब वात कम होगा तो उससे दर्द भी धीरे धीरे कम होंगे और आपका जो आवाज़ें आनी हैं जोड़ों से वो भी धीरे धीरे कम होती चली जाएंगी। तो अपनी डाइट में जैसे शुद्ध देसी घी का उपयोग ज़रूर करें। जैसे शुद्ध देसी घी भी एक बहुत अच्छा तरीका है जो आपके अंदर ड्राइनेस को कम करता है, बट जो घी है वो शुद्ध होगा तो आपको उसका बहुत फ़ायदा मिलेगा। और मालिश के लिए किसी भी तेल का उपयोग कर सकते हैं, तिल का तेल, सरसों का तेल। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि आपको बहुत जल्दी आपके दर्द में भी आराम मिलेगा और आपकी जोड़ों से आवाज़ें हैं वो भी कम होंगी।